अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फास्ट कनेक्टर किस तरह बनाया जाता है। फास्ट कनेक्टर बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये हमारे पास एक अदद क्लीवर ट्रे है जो स्पेशल डिज़ाइन की गई है फास्ट कनेक्टर बनाने के लिए। एक अदद क्लीवर हमें चाहिए होगा। एक VFL चाहिए फिज़िकली कनेक्टिविटी चेक करने के लिए। एक स्ट्रिपर चाहिए। एक पेपर कटर चाहिए फाइबर को कट करने के लिए। और एक हमें अल्कोहल सैप चाहिए। सबसे पहले हम क्लीवर की जो बाय डिफ़ॉल्ट ट्रे इंस्टॉल्ड होती है उसको हम रिमूव करेंगे। उसमें रिमूव करने के बाद हम जो फास्ट कनेक्टर के लिए डिज़ाइन की गई ट्रे है वो उसमें इंसर्ट करेंगे। ये केबल हमने इसकी एलकी की मदद से रिमूव कर देनी है। उसके बाद इसी पोर्शन में हमने ये जो फास्ट कनेक्टर बनाने के लिए ट्रे है उसको इंस्टॉल कर देना है। उसके बाद हम जो ड्रॉ फाइबर है ड्रॉ फाइबर को लॉस ट्यूब तक छीलेंगे। इसको इंसुलेशन को कट करने के बाद इंसुलेशन इसकी रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद फिर हम इसका जो रिबन है इस रिबन को काटेंगे। इस रिबन को काटने के बाद जो ये लॉस ट्यूब है इसके अंदर से हम फाइबर को कट लगा के निकालेंगे पेपर कटर की मदद से। फाइबर को निकालने के बाद इसके बाद जेली है। इस जेली को हम टिश्यू से प्रॉपरली साफ़ कर लेंगे। उसके बाद जो फाइबर हमें रिक्वायर्ड है उस फाइबर को हम अपने पास सेव करेंगे। दूसरे फाइबर को हम रिमूव कर देंगे यहाँ से। उसके बाद हम स्ट्रिपर की मदद से इस फाइबर को इसकी जो कलर क्लैडिंग है इसको स्ट्रिप करेंगे। स्ट्रिप करने के बाद हम इसको अल्कोहल स्वैब के साथ क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद हम इसको उसी ट्रे में जो इसका ये पॉइंट बना है इस पॉइंट में रख कर क्लीव कर लेंगे। क्लीव करने के बाद ये हमारे पास फाइबर जो है वो रेडी हो चुका हुआ है। अब हम फास्ट कनेक्टर लेंगे। फास्ट कनेक्टर को हम ओपन करेंगे। ये जो फास्ट कनेक्टर का इनर साइड है ये फाइबर को होल्ड करने के लिए। अभी ये लूज पे है। हम जो अपना फाइबर तैयार है उस फाइबर को हम इसमें इंसर्ट करेंगे। पहले हम इसका जो ग्रिपर है उसको इस ट्यूब तक ले जाएंगे। उसके बाद इस फाइबर को बड़ी ही एहतियात के साथ इसके अंदर जो इनर साइड पे कनेक्टर के होल है उस होल में प्रॉपरली हम इसको इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद हमारी ट्यूब जो है वो उस ग्रिपर तक आ जाएगी। इसको हम ऊपर से कवर को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हम फाइबर को होल्ड कर लेंगे इस लॉक के साथ। फिर हम इसका स्क्रू टाइट कर देंगे ताकि ट्यूब को प्रॉपरली वो ग्रिप कर सके। ये हमारा फास्ट कनेक्टर जो है ये प्रॉपर इंस्टॉल हो चुका हुआ है। इसी तरह हम दूसरी साइड पे एक फास्ट कनेक्टर लगा लेंगे और अपना एक फाइबर पैच कोड तैयार कर लेंगे। ये हमारा फाइबर पैच कोड तैयार हो चुका है। अब हम इसकी मदद से पहले इसकी फ़िज़िकली कनेक्टिविटी चेक करेंगे। उसके बाद फिर हम ऑप्टिकल पावर चेक करेंगे कितना लॉस हमें देता है। ये देखें VFL लगाई मैंने। VFL ये बाकायदा आउट कर रहा है। अब हमारे पास ऑप्टिकल पावर का एक पैच कोड है। हम इसमें लगाते हैं 23.4544 के करीब पावर आ रही है हमारे पास। अब हम इसमें अपना पैच कोड लगाएंगे। उसी कनेक्टर के आगे एक फीड थ्रू लगा के अपनी पावर का लॉस चेक करेंगे। 2 कनेक्टर और एक फीड थ्रू का लॉस इसमें कैलकुलेट होगा। ये हमने इसमें इंसर्ट कर दी। हमारे पास तकरीबन ये जो पावर है वो आ रही है 23.98, यानी कि हमें इसने राउंड अबाउट कोई 6.6 dBm का लॉस दिया है, यानी कि 1 dBm का लॉस भी नहीं आई है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे।